मेरी जैसे वो हार्ट बीट बहुत कम हो जाती है। हम्म पीछे ब्लड प्रेशर बहुत हाई था, तो मैं मॉनिटर कर रही थी, तो इट नेवर गोज बियॉन्ड 60, ज्यादातर 55 ही रहती है। तो उसके हम्म लिए मैं देख रही थी H6A ब्रैकेट राइट कुछ लिखा है ओल्ड एज प्रॉब्लम्स में, टोनिफिकेशन से कहते ठीक हो जाती, बट आई कैन नॉट लोकेट 6A H6A। और ये हाँ R का क्या मतलब है हाँ, ब्रैकेट अब में? राइट साइड में लगाना होता है राइट साइड हो H6 गया, से। बट और फॉर H6A H6 कौन से सा पॉइंट है? मैप में दिया होगा वहां पे आपको, आप उस हिसाब से हाँ, लोकेट कर अच्छा, सकते उसी हो। हिसाब से करना है बस। ओके। बिल्कुल उसी हिसाब से आप उसको लोकेट करके लगा सकते हो। सेकेंडली, उसके साथ दूसरे दो पॉइंट जो आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, तो वहां पे हम्म। आप SP4 P6, ये दो पॉइंट्स पे आप मटर लगा के भी इसको कर सकते हो। P6 पूरा हार्ट का हो गया रिलेटेड, आपका पल्पिटेशंस वगैरह बाकी सारी चीजें। SP4 उसके साथ जुड़ता है, वो और ज्यादा इफेक्टिव होता है। तो आप ये तीनों पॉइंट्स लगा के देख लीजिए। ये तो दोनों में लगाने ना, SP4 एंड P6। हाँ, SP4 P6 एक एक मटर का दाना दोनों तरफ, और H6 से राइट साइड में। ओके, थैंक यू जी धन्यवाद आशु जी। सर। नहीं सॉरी, आशु जी। अब अंशु जी, बोलिए अंशु जी। सर मैं वो कहना भूल गई थी, मैं पिछले एक हफ्ते से मेरे हस्बैंड को खराटे वाले पॉइंट्स लगा रही थी। हाँ, और बिल्कुल खराटे जो है 90% खत्म हो गए हैं, थोड़ा बहुत क्या जरा बात है। जरा सी आवाज आती है। हो और जाएगा, वो भी दूसरा ठीक हो सर, जाएगा। हाँ जी देखिए, सर, दूसरा खराटे मैं, कोई बीमारी नहीं है, खराटे ये जी सर, सिम्टम है। आपने सिम्टम को ट्रीट किया, डायरेक्टली इनडायरेक्टली वो रूट पे ट्रीटमेंट करता है। ये उनकी हार्ट की कंडीशंस को सुधार रहा है, और 90% अगर खराटे ठीक हो गए तो समझो 90% हार्ट की कंडीशंस भी सुधर गई। बहुत जी बढ़िया। सर, थैंक यू सो मच फॉर शेयरिंग दिस। वेरी थैंक यू नाइस। सर। एक और बात बतानी थी आपसे, मैंने पूछा था कुछ टाइम पहले कि बच्चों के एग्जाम्स चल रहे हो तो कॉन्फिडेंस बूस्ट करने वाले कुछ पॉइंट्स आप बताइए। तो वो भी एच सारे टाइप। लगाए थे। हाँ जी सर, वो सब मैं मेरी डॉटर को लगा रही हूँ। और बहुत अब वो तसल्ली से अपने एग्जाम्स देती है। पहले बहुत परेशान सी हो जाती थी, कई बार विचलित हो जाती थी, अब बहुत शांतिपूर्वक सब चल रहा है। तो मैं वो भी बताना चाहती थी आपसे। थैंक यू सो मच। इसीलिए थैंक यू सर। इसीलिए वो चीजें वहां पे दी है, आप भी कीजिए। देखिए, जब आपके बच्चे करेंगे, ये चीज पीढ़ी दर पीढ़ी अब आगे चलेगी। बराबर है। सेकेंडली, जी ये सर। चीज आपकी सोसाइटी में भी जाती है। सिंपल सा है। जी अब कहीं पे भी जी बच्चे सर। हों, कहीं पे भी बच्चे हो, आपको उनके साथ रुकने की रहने की जरूरत नहीं पड़ती। कि एक सिंपल सा ये है कि आप सिर्फ लेफ्ट हैंड पे H4 से H9 तक, यहाँ पे सिर्फ 4 5 6 7, सॉरी H4 से H7 तक सिर्फ मसाज भी करना शुरू कर दो। बच्चे कहीं पे भी हो, इंटरव्यूज के लिए जा रहे हैं, कॉर्पोरेट हो, ये हो, किसी दूसरे देश में जाते हैं वहां के लिए ये हो, स्टेज पे जा रहे हैं, कहीं कुछ परफॉर्म करना है, तो ये चीजें कहीं रोकती नहीं है उन्हें। सारे बच्चे एक जैसे होते हैं, सब सारे एक जैसे ही होते हैं। चीजें क्या होती है, शरीर में जो चीजें डिसबैलेंस है, वो उनको वो चीजें करने से रोकते हो। सबसे खतरनाक होता है यहाँ पे नर्वसनेस। पढ़ते समय ही नर्वस हो जाए तो और खतरनाक चीज हो गई। तो सिंपल सिंपल से पॉइंट्स है, आप उसको यूज जी कर रहे सर। हैं, रिजल्ट्स आप खुद देख रहे हैं। जी सर। कॉन्ग्रेचुलेशन, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। थैंक यू सर, थैंक यू। थैंक यू सो मच अंशु जी। हाँ, विशाखा जी। सर वो मस्से के लिए जो बारीक बारीक मस्सा आता है चेहरे पर, गले पर, तो उसके लिए मुझे कुछ पॉइंट नहीं मिल रहा था। येलो 7 लगाया पर वो कुछ समझ में नहीं आया उसका। कहाँ पे बस से हो रहे हैं? गले पर, चेहरे पर। हाँ, ठीक है। LU7 लगाया मैंने। हाँ, नहीं तो डेफिनेटली ना LU7 लगाना ही पड़ेगा आपको। लंग्स से तो है ही, हम्म, वहां पे मस्सों के लिए दिया ही है। मस्से हम्म, तुरंत नहीं बनते हैं आपके लंग्स में, लंबे समय तक जब डिसबैलेंस रहता है तब हम्म, बाहर शरीर में कोई भी चीज पहले अंदर से शुरू होती है। अच्छा। फिर आप उसको जैसे जैसे निग्लेक्ट करते रहते, फिर वो एक एक स्टेप बाहर बाहर बाहर, सबसे आखिर में चीजें आपकी स्किन पे दिखने लगती हैं। तो जब वो स्किन पे दिखने लगे तो समझिए कि अब ये लंबे समय से है, काफी बढ़ चुका है। इसलिए स्किन डिजीजेस को ठीक होने में भी समय लगता है। उसको वहां पे लगाते रहिए। LU7 के साथ आप वहां पे लगाइए UB66। ठीक है। और कोई स्पेसिफिक पॉइंट हुए तो मैं ग्रुप में शेयर कर दूंगा जरूर। ठीक है सर, वो थैंक उसके साथ में UB66 सिलेक्ट करके यूज कर लीजिए आप वहां पे। यू। अच्छा, ठीक, थैंक यू सो मच। थैंक यू।
पहले देखते हैं कि P6 कैसे लेना है। तो जैसे आपकी ये रिस्ट लाइन है, ये आपका लैंडमार्क है, यहाँ से हम 2 कोण का डिस्टेंस लेंगे। 2 कोण का डिस्टेंस मतलब मेरा 2.5 फिंगर। 2.5 फिंगर मतलब ऐसे पकड़ा जाता है कि ये फर्स्ट फिंगर हो गया, सेकंड फिंगर हो गया, जो थर्ड फिंगर है उसका हाफ लेते हैं हम, वर्टिकल हाफ लेते हैं, हॉरिजॉन्टल नहीं, वर्टिकल हाफ लेंगे। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। तो मैंने यहाँ पे रिस्ट को थोड़ा सा बेंड किया, यहाँ पे मैंने मेरी 3 फिंगर्स रखी, ठीक है, और इसको उठा के मैंने बीच में रखा। ध्यान से देखिए मैंने क्या किया। मैंने 3 फिंगर्स रखी हैं, मैंने इंडेक्स फिंगर को उठाया और बराबर बीच में लाके यहाँ पे रख दिया। तो ये जहाँ पे मैंने रखा है ये आ गया मेरा P6, ये है हमारा P6। अब हम देखेंगे SP4 का लोकेशन। तो SP4 कहाँ पे आता है? पैर के इन साइड में आएगा, अंगूठे की तरफ से शुरू होता है। SP1 से स्टार्ट होते हुए आप जाओगे, फर्स्ट बोन यहाँ पे आपको लगेगा, बड़ा सा जॉइंट होता है। यहाँ से आप जब देखते हुए जाएंगे, देखिए ध्यान से देखिए कैसे दिखा रहा हूँ मैं। यहाँ से जब आप देखते हुए जाएंगे तो ये बोन यहाँ जाके आपका ये जो कर्व दिख रहा है यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। यहाँ पे आपकी अंगूठा आके आपका यहाँ पे फंसेगा। तो यहाँ पे ये जो मस्कुलर पार्ट है, ये जो बोनी पार्ट है, इन दोनों के ठीक बीच में यहाँ पे आपको मिलेगा SP4। तो ये है SP4 का लोकेशन। ठीक है, ध्यान से देखिए वापस। यहाँ से जाना है आपको फर्स्ट जॉइंट के बाद में, अंगूठे का जॉइंट ख़त्म होने का जो फर्स्ट जॉइंट होता है, जो लास्ट वाला जॉइंट है, उसके बाद से आप यहाँ से जाएंगे। ठीक, यहाँ पे ये आपको नेक्स्ट बोन का जॉइंट लगेगा, इस जॉइंट के ठीक पहले या इस गड्ढे के ठीक पहले यहाँ पे SP4 मिलेगा।